ये देख सकते हैं जामुन कलर की कार कितनी स्पीड में जा रही है। ये पिंजो कार, रास्ता बहुत मुश्किल है जी। ओए ओए ओए, टकरा गए। टार्च डाल लिया है, लाइट बाल ली है, पिंजो कार ड्राइविंग कर रही है, बड़ी बेस्ट ड्राइविंग है ये। देखते हैं कहाँ तक ड्राइविंग करती है। यार फिर से खची में